हेलो गाइस, ये है मिक्सचर का पॉइंट। उसके बाद ये है मिक्सचर का पॉइंट, फिर अभी ये मिक्सचर है। तो ये पॉइंट दिखा उसी का ये मिक्सचर है। उसके बाद एक बगल एक टोटी है, मोटर डायरेक्ट वाला मोटर का। उसके बाद ऊपर जो है अभी ऊपर दिखाएंगे, ऊपर है सावर का पॉइंट है। ये पानी चालू करके दिखा दूँगा।